यदि आपके दोस्त बार बार खांसी करते रहते हैं या फिर खांसी करते वक्त उनको मलगम आती होती है, इधर उधर थूकते रहते हैं, या फिर उनको ऐसा लग रहा होता है कि सांस लेने में दिक्कत आ रही है, कुछ अस्थमेटिक पेशेंट में इस चीजें देखने को मिल सकती है कि उनको खांसी के दौरान मलगम आता है, वो भी बहुत ज्यादा मात्रा में। या फिर आपने देखा होगा कुछ आपके दोस्त या फिर जो पेरेंट्स हैं या ग्रैंड पेरेंट्स हैं, उनको खांसी करते वक्त ऐसा महसूस होता है कि उनको मलगम जो है वो फूड पाइप में या फिर हमारा जो एयर पाइप है उसमें जम गया है। तो उस कंडीशन में जो मलगम को बाहर निकालने के लिए या फिर खांसी से आराम दिलाने के लिए टेस्क्यू एक्स सिरप जो है वो एक बेहतरीन उपाय हो सकता है।